पानी में पानी डाल के इसका वाटर टेस्ट भी कर लेते हैं और इसको चला के अब चेक भी कर लेते हैं कि चल रहा है कि नहीं। और ये भी चल रहा है। और इस हमने अपने नए फ़ोन को ये भी लगाने के लिए भी डाल दिया इसके अंदर ही, जैसे कि आप देख सकते हैं। पानी को फुली लोडेड कर देते हैं। पानी देख दफा ठीक है, इसे निकाल के देख लेते हैं।